कैसे हैं आप? मुझे पता है आप बिल्कुल ठीक हैं। हमारी कार्स का धमाका तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा दोस्तों। तो आइए दोस्तों आपको बताते हैं गेम के बारे में। कार्स के पीछे है छोटे गेट वाली पार्किंग और ये है हमारी दूसरी पार्किंग। ये है हमारी सारी कार्स और गेम को देखने के लिए ऑडियंस भी आई हैं। कुछ कार हमारी ऑडियंस के पास भी खड़ी हैं। तो चलो शुरू करते हैं। ये थी हमारी ट्रायल कार। अब शुरुआत होती है इसके बाद। बहुत बढ़िया, इस छोटी सी कार ने कर दिया है बहुत बड़ा कमाल बच्चों। अब हमारी येलो बस की बारी है। देख लेना ये येलो बस हार जाएगी। तुम अपना मुंह बंद रखो। क्या है तुम लड़ते ही रहते हो, चुप ही हो जाओ। ठीक है, मुझे सब समझ आ रहा है, मैं जीत के दिखाऊंगी। चलो दोस्तों। यल्ला, अरे तुमने तो दीवार ही तोड़ दी, तुम्हें पनिशमेंट मिलेगी। मैं आ रहा हूँ। यल्ला, अरे नहीं, ये क्या हो गया? मैं तो फिर से टकरा गया, तुम्हें भी पनिशमेंट मिलेगी। तुम सब हार जाते हो, अब देखना मैं ही जीतूंगा। अरे हटो, आगे से हट जाओ। हम क्यों हटे? हम पहले आए थे यहाँ पे। सही बात है। कोई नहीं, मैं यहीं खड़ा रहूंगा। बहुत हो लिया तुम सबका, अब मैं जीत के दिखाऊंगा। अरे साइड से निकलता हूँ, साइड में रास्ता ओपन है। चलो चलो चलो, अरे हट जाओ आगे से साइड प्लीज। अरे तुम भी यहाँ पर ही रुक गई। चलो फिर से ट्राई करते हैं एक बार। फिर से रह गई ये कार तो हम दोनों भागेंगे। ये अब हम तीनों भागेंगे। हाँ, बिल्कुल। चलो 1 2 3 गो। अरे इन्होंने मिलके तो दीवार ही तोड़ दी सारी। इन्हें भी पनिशमेंट मिलेगी दोस्तों। अरे ये कार कैसे आ गई? फाइनल गेम के बाद देखो दोस्तों हमारे गेमिंग फील्ड की क्या हालत हो गई है। तो प्यारे दोस्तों, जब आप सारे टॉयज कभी फैला दिया करो तो उनको एक जगह पे लगा के रखा करो। मम्मा को परेशान मत किया करो। अगर आप अपनी मम्मा से प्यार करते हो तो कमेंट करो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। बाय मेरे प्यारे दोस्तों।